तिलावत करो। क्या नाम है? आयशा अहमद हैं? चलो करो तिलावत। प्यारे जोर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون جزاك الله جی فرحین منیر نائلہ طارق سوری نائلہ طارق السلام علیکم پیارے حضور وعلیکم السلام ابھی آپ کے سامنے سورہ حشر کی آیات 19 تا 21 پیش کی گئیں جن کا اردو ترجمہ فرمودہ حضرت خلیفۃ المسیح الرابع رحمہ اللہ تعالی عنہ پیش خدمت ہے۔ اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور ہر جان یہ نظر رکھے کہ وہ کل کے لیے کیا آگے بھیج رہی ہے اور اللہ کا تقوی اختیار کرو یقیناً اللہ اس سے جو تم کرتے ہو ہمیشہ باخبر رہتا ہے اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں خود اپنے آپ سے غافل کر دیا یہی بد کردار لوگ ہیں آگ والے اور جنت والے کبھی برابر نہیں ہو سکتے جنتی ہی ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں جی حدیث فرحین منیر السلام علیکم فرحین ہی کہتی ہے اپنے آپ کو اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
من تشبه بقوم فهو منهم. ترجمہ، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی قوم کی نقالی کرے اور اس کی چال ڈھال رکھے وہ انہی میں سے شمار ہوگا. جزاک اللہ. ملفوظات، امامہ، متین، خالہ، امامہ متین ایک نام ہے اور خالہ مبشر ایک نام ہے. اچھا اچھا، چلو، نہیں نہیں چار نام ہیں. اللہ تعالیٰ رضا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملفوظات حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام. سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، غیر قوموں کی تقلید نہ کرو کہ جو بکلی اسباب پر گر گئی ہیں. آپ علیہ السلام مزید فرماتے ہیں، ہماری جماعت کے لوگوں کو نمونہ بن کر دکھانا چاہیے. اگر کسی کی زندگی بیعت کے بعد بھی اسی طرح کی ناپاک اور گندی زندگی ہے جیسا کہ بیعت سے پہلے تھی، اور جو شخص ہماری جماعت میں ہو کر برا نمونہ دکھاتا ہے اور عملی یا اعتقادی کمزوری دکھاتا ہے تو وہ ظالم ہے، کیونکہ وہ تمام جماعت کو بدنام کرتا ہے اور ہمیں بھی اعتراض کا نشانہ بناتا ہے. برے نمونے سے اوروں کو نفرت ہوتی ہے اور اچھے نمونے سے لوگوں کو رغبت پیدا ہوتی ہے. جزاک اللہ. پھر حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، یہ بات ہر ایک فہیم انسان سمجھ سکتا ہے کہ بہت سا حصہ انسانوں کا نفس امارہ کے تحت چل رہا ہے اور وہ اپنے نفس کے ایسے قابو میں ہے کہ اس کے جوشوں کے وقت کچھ بھی خدا تعالیٰ کی سزا کا دھیان نہیں رکھتے. جوان اور خوبصورت عورتوں کو دیکھ کر بد نظری سے باز نہیں آتے، اور ایسے ہی بہت سی عورتیں ہیں کہ خراب دلی سے بیگانہ مردوں کی طرف نظر کرتی ہیں، اور جب فریقین کو باوجود ان کے اس خراب حالت میں ہونے کے پوری آزادی دی جائے تو یقیناً ان کا انجام وہی ہوگا جیسا کہ یورپ کے بعض حصوں سے ظاہر ہے. جزاک اللہ. تم نے پڑھنا تیسری بھی ہے کوئی؟ میری نظم ہے. نظم ہے. اچھا، آئلہ احمد. جی، السلام علیکم پیارے حضور. وعلیکم السلام. منظوم کلام حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالی عنہ. عزیز و دل رہی آباد بس اس کی محبت سے، بنو زاہد کرو الفت، نہ ہرگز مال و دولت سے، تیری یہ عاجزی بالا ہے سب دنیا کی عزت سے، تیری عاجزی بالا ہے سب دنیا کی عزت سے، تجھے کیا کام ہے دنیا
کی رفعت اور شوکت سے کرو دجال کو تم سرنگوں اطراف عالم میں کرو دجال کو تم سرنگوں اطراف عالم میں کہ ہے لبریز دل اس کا محمد کی عداوت سے کبھی مغرب کی باتوں میں نہ آنا اے میرے پیارو کبھی مغرب کی باتوں میں نہ آنا اے میرے پیارو نہیں کوئی ثقافت بڑھ کے اسلامی ثقافت سے ہے کرنا زیر شیطان کا بہت مشکل مگر سمجھو ہے کرنا زیر شیطان کا بہت مشکل مگر سمجھو کہ حل ہوتی ہے یہ مشکل دعاؤں کی اجابت سے عزیز و دل رہے آباد بس اس کی محبت سے عزیز و دل رہے آباد بس اس کی محبت سے جزاک اللہ. اچھا, مغربی معاشرے میں وقفہ نو کا کردار کومل قاسم, ثانیہ طاہر, نائمہ نایاب, وجیہ خان, نائلہ افتخار, کافیہ احمد. شروع ہو. السلام علیکم پیارے حضور. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یورپ کا معاشرہ. حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یورپ کے معاشرے کو اگر دو لفظوں میں بیان کیا جائے تو وہ تموج پیدا کرتا ہے, بے چینی پیدا کرتا ہے. ایسی تحریکات آپ کے سامنے رکھتا ہے جس کے نتیجے میں دل بے اطمینانی ہی محسوس نہیں کرتا, بلکہ اس کے اندر طلب کی ایک ایسی آگ برق اٹھتی ہے جو کسی پانی سے بجھ نہیں سکتی. یورپین معاشرے کی صورتحال کے بارے میں حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں,
روز پر روز جو نئی زندگی کی دلچسپیوں اور مشاغل کی طرف توجہ پیدا ہو رہی ہیں، نئے نئے ناچ گانوں کی قسمیں، نئی لذت یابی کی سامان، اپنے سر کے بالوں کی خلیاں بگاڑ دینے، اچھے بھلے لباس کو تار تار کر کے اس طرح پہنا کہ گویا پھٹا ہوا لباس ہی ان کی نمایاں شان کے مطابق ہے اور اچھا لباس ان کی شان گرانے والا ہوگا۔ بظاہر یہ چھوٹے چھوٹے باتیں پاگل پن کی باتیں نظر آتی ہیں، لیکن فی الحقیقت ان کے نیچے، ان کے اندر ایک بہت گہرا ناسور ہے جو رس رہا ہے، ایک بہت بڑا دکھ ہے ان کے اندر، ایک بہت بڑا دکھ ہے جس کی علامتوں کے طور پر ان سے یہ حرکتیں سرزد ہو رہی ہیں۔ ان کی باری اکثریت آج اپنے ماضی سے پوری طرح غیر مطمئن ہو چکی ہیں، اپنی ماضی پر انہیں کوئی اعتماد نہیں اور کوئی یقین نہیں رہا اور ایک بیانک مستقبل ہے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ پیر حضور۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یورپ کے ماحول میں حیا کی اہمیت واضح کرتے ہوئے حضرت خلیفۃ المسیح الخامس عیدہ اللہ تعالی بنصرہ العزیز فرماتے ہیں، حیا کا تصور ہر قوم اور مذہب میں پایا جاتا ہے۔ آج مغرب میں جو بے حیائی پھیل رہی ہے اس سے کسی احمدی بچی کو متاثر نہیں ہونا چاہیے۔ آزادی کے نام پر بے حیائیاں ہیں، لباس اور فیشن کے نام پر بے حیائیاں ہیں۔ عورت کی فطرت میں جو اللہ تعالیٰ نے حیا رکھی ہے، ایک احمدی عورت کو اسے اور چمکانا چاہیے، اسے اور نکھارنا چاہیے اور پہلے سے بڑھ کر باحیا ہونا چاہیے۔ ٹیلی ویژن اور انٹرنیٹ کے ذریعے اوریانی اور بے حیائی کا ایک طوفان امد آیا ہے۔ ایک احمدی لڑکی کا فرض ہے کہ وہ کسی احساس کمتری کے بغیر فیشن کی تقلید کرتے ہوئے اس حد تک نہ بڑھ جائے کہ بے حیائی کا یہ سیلاب اسے بہا لے جائے، بلکہ اپنے کردار و عمل سے ایک مضبوط بند اس کے آگے باندھ دے اور دنیا پر یہ ثابت کر دے کہ اسلامی تعلیم پر عمل پیرا ہو کر وہ اپنی عزت و عصمت کی حفاظت دوسروں سے زیادہ بہتر انداز میں کر سکتی ہے۔ بازاروں اور تفریح گاہوں میں پردے کا خیال نہ رکھنا، مخلوط پارٹیوں میں بے پردہ شامل ہونا، کزنس، کلاس فیلوز، لڑکوں اور دوسرے غیر مردوں سے غیر ضروری دوستی اور میل جول، چست اور اوریان لباس کا استعمال، لف اور بہورا پروگرام دیکھنا یا ان میں شامل ہونا، جینس کے ساتھ چھوٹا سا بلاؤز پہن لینا، ایسی ملازمت کرنا جہاں لباس یا کے تقاضوں کے خلاف پہننا پڑے، بہودہ اور مخرب اخلاق رسائل و کتب پڑھنا اور فلمیں دیکھنا، شادیوں میں ڈانس کرنا، یہ سب وہ شیطانی حربے ہیں جو عورت سے اس کی حیا چھین کر اسے بدصورت بنا ڈالتے ہیں، اور جہاں حیا کا احساس ختم ہو جائے وہیں سے پاک دامنی پر چینٹے پڑنے کے خطرات کا آغاز ہو جاتا ہے۔ بس ہر احمدی لڑکی یہ یاد رکھے کہ اس نے زمانے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو مان کر اسلام کی تعلیم پر عمل کرنے کا عہد کیا ہے۔ آپ کی جماعت میں شامل ہو کر اس کا ایک مقام اور تقدس ہے جو اسے دوسروں سے ممتاز کر رہا ہے، مگر یہ پہچان اور امتیاز صرف اسی صورت میں قائم رہ سکتا ہے کہ اسلامی تعلیم پر عمل پیرا ہو، کسی احساس کمتری میں مبتلا ہوئے بغیر ہر اس عمل سے دور رہے جسے حیا اور پاک دامنی پر معمولی سی آنچ بھی آتی ہو، اپنے آپ کو شیطانی حملوں سے بچائے اور اس کے لیے خدا کے حضور دعائیں کرنے کے ساتھ ساتھ خود کو اس لباس سے ڈھانکے جو تقویٰ کا لباس ہے۔ اللہ تعالی ہم میں سے ہر ایک کو اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم پیارے حضور۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ برائیوں سے بچاؤ کے لیے زرین سائے۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے پیارے خلفائے کرام مغربی معاشرے کی نشاندہی کر کے ہمیں اپنے اندر کی کمزوریوں کو دور کرنے اور اپنے کردار کی اصلاح کرنے کے لیے کئی امور کی طرف توجہ دلاتے رہتے ہیں۔ ان میں چند امور پیش کیے جاتے ہیں۔ بچپن ہی سے نیکیوں سے ذاتی لگاؤ اور خود اعتمادی پیدا کرو۔ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس معاشرے میں جہاں ماحول نیکیوں کے مخالف ہے، جہاں بدیوں کو تقویت دینے والا ہے، وہاں بچپن ہی سے نیکیوں سے ذاتی لگاؤ پیدا کرنا اور اس کے لیے روزمرہ کے مواقع سے فائدہ اٹھانا بہت ضروری ہے۔
दूसरी बात जो समझाने की ज़रूरत है वो ख़ुद एतमादी पैदा करना है। जैसा कि मैंने बयान किया है, जब बच्चे बाहर स्कूलों में जाते हैं तो बाज़ लोग इनको हकारत से देखते हैं, इनका मजाक उड़ाते हैं, लेकिन इनमें अगर ख़ुद एतमादी हो और माँ बाप इनको पहले से समझा चुके हों कि तुम्हारी नेकियों पर सोसाइटी तमस्खर उड़ाएगी, तुम्हें ज़लील नज़रों से देखेगी, लेकिन तुमने सर उठाकर चलना है, अगर कहीं सर उठाना जायज़ है तो इस मौके पर सर उठाना जायज़ है। बस नेकी पर ख़ुद एतमादी ये बहुत ज़रूरी है। जज़ाकअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम प्यारे हुज़ूर। सलाम। लख्फ मजालिस में शरीक ना हूँ। हज़रत खलीफ़ातुल मसीह ख़ामिस अय्यदहुल्लाहु ताला बिनसरिल अज़ीज़ फरमाते हैं, हदीस में आया है कि जहाँ मिजाज के मुताबिक बात ना हो उस मजलिस से उठ जाना चाहिए, जहाँ सिर्फ शोर शराबा और हू हा हो रहा है, बिला वजह गुलगपाड़ा मचाया जा रहा है। यहाँ नौजवानों में अक्सर बिला वजह शोर मचाने की आदत है, फिर गलत किस्म की लड़कों और लड़कियों की दोस्तियाँ हैं, तो इनसे हमारे नौजवानों को चाहिए कि बचें। इन लोगों में तो ये आदत इस वजह से भी है कि इनको दीन का पता कुछ नहीं, इनका दीन का खाना खाली है, इनको अल्लाह ताला की इबादत के मज़े का नहीं पता, इसलिए वो अपनी बातों में इस शोर शराबे में सुकून और सरूर तलाश कर रहे होते हैं। मगर हमारे नौजवानों को, हमारे लोगों को तो अल्लाह ताला से मिलने के रास्ते हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने इस ज़माने में सिखा दिए हैं, इसलिए हमेशा ऐसी मजलिसें जो लहवो लाभ की मजलिसें हों, फजूल किस्म की मजलिसें हों और ताश और नाच गाने वगैरह की मजलिसें हों, शराब वगैरह की मजलिसें हों, इनसे बचते रहना चाहिए। जज़ाकअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम प्यारे हुज़ूर। नमाज़ें सोच समझ कर पढ़ें। हज़रत खलीफ़तुल मसीह ख़ामिस अय्यदहुल्लाहु ताला बिनसरिल अज़ीज़ इस बारे में फरमाते हैं, बुराइयों से हमेशा बचना चाहिए। 11-12 साल की उम्र या 14-15 साल की उम्र के बच्चे ऐसी उम्र के बच्चे हैं जिनको बुराई और नेकी का बड़ी अच्छी तरह पता लग जाता है। फिर बुराइयों से बचने की इसमें दुआ सिखाई है। नमाज में सूरह फातिहा में आप पढ़ते हैं, अल्लाह ताला से आप दुआ मांगते हैं कि अल्लाह मियाँ हमें बुराइयों से बचा और सही रास्ते पर चला, और बुराइयों से बचने के लिए और सही रास्ते पर चलने के लिए हम तुझसे तेरा फजल मांगते हैं, दुआ करते हैं, तेरे आगे झुकते हैं, फिर नेक लोगों के रास्ते पर चला हमें। और वो नेक लोगों का रास्ता क्या है? वो रास्ता है जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिखाया, और इसी रास्ते पर चलकर हमें कामयाबियाँ मिल सकती हैं। तो इसलिए जब आप नमाज पढ़ते हैं तो ग़ौर से पढ़ें, सोच समझ कर पढ़ें। वालिदैन का अदब और उनके लिए दुआ। हज़ूर अय्यदहुल्लाहु ताला मज़ीद फरमाते हैं, फिर अल्लाह मियाँ का हुक्म है बुराइयाँ जो बहुत सारी हैं उनसे रुकने का और अच्छाइयाँ इख्तियार करने का। इनमें से एक नेकी ये है कि अपने माँ बाप की इज़्ज़त करो, उनका एहतराम करो। अल्लाह ताला ने इसके लिए हमें दुआ सिखाई है कि रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, कि ए अल्लाह तो उन पर रहम कर, उनका हर दम मुहाफ़िज़ हो, हर वक्त उनकी निगहदाश्त कर, उन पर रहम फरमा। आमीन। जज़ाकअल्लाह। और अस्सलाम वालेकुम प्यारे हुज़ूर। वालेकुम सलाम। आखिर में मैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इन अल्फाज पर अपना मज़मून ख़त्म करती हूँ। खुशकिस्मत वो है जिसको ईमान की दौलत मिले और वो खुदा की नाराज़गी और गज़ब से डरता रहे और हमेशा अपने आप को नफ्स और शैतान के हमलों से बचाता रहे, क्योंकि खुदा ताला की रज़ा को वो इस तरह पर हासिल करेगा। मगर याद रखो कि ये बात यूं ही हासिल नहीं हो सकती, इसके लिए ज़रूरी है कि तुम नमाजों में दुआएं करो कि खुदा ताला तुमसे राज़ी हो जावे और तुम्हें तौफीक और कुव्वत अता फरमाए कि तुम गुनाह आलूदा ज़िंदगी से निजात पाओ। अल्लाह ताला हम वाकफातनों को इन नसाए पर अमल करके बाअमल और बाकिरदार ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अच्छा, बस
अब तो रहना होना है, मज़मून ख़त्म हो गए। कौन है खुनसा नवीद और सलसबील ज़फ़र? क्या अच्छा, दानिया कायनात और दानिया आबिद कहाँ है? पढ़ो तो रहना। पयाम हक सुनाना है, नई मंजिल दिखानी है। पयाम हक सुनाना है, नई मंजिल दिखानी है। हमें भटके हुओं को फिर से सीधी राह दिखानी है। बहुत से काम करने हैं, अंधेरे दूर करने हैं। बहुत से काम करने हैं, अंधेरे दूर करने हैं। जहालत के अंधेरों में नई शम्मा जलानी है। जहालत दूर करनी है, बुरी रस्में मिटानी है। जहालत दूर करनी है, बुरी रस्में मिटानी है। अदावत और तअस्सुब की हर एक दीवार ढानी है। यहाँ तो हर तरफ फैले हुए नफरत के साए हैं। यहाँ तो हर तरफ फैले हुए नफरत के साए हैं। मोहब्बत और अखुवत की हमें राह दिखानी है। खुदाया हमको दे तौफीक तेरे प्यार की खातिर। मसीहे पाक की तालीम दुनिया को बतानी है। खुदाया हमको दे तौफीक तेरे प्यार की खातिर। मसीहे पाक की तालीम दुनिया को बतानी है। खुदाया हमको दे तौफीक तेरे प्यार की खातिर। मसीहे पाक की तालीम दुनिया को बतानी है। शुक्र है आखिर में अच्छा तरह कह दिया बतानी है, नहीं तो पहले ने तो बड़ा डर डर के बताना था। हैं, शर्मा क्यों गई थी बताते हुए? अंदाजा नहीं रहा था। अच्छा तेरे अब क्या करना है, क्या कहती हो? खड़ी हो जा। प्यारे, मेरा नाम अतियतुल करीम है। मैंने पूछना था कि हमारे टीचर ने एक दफ़ा हमारे से स्कूल में सवाल किया था कि तुम लोग सजाए मौत के हक़ में हो या नहीं। तो मैंने कहा था कि मैं सजाए मौत के हक़ में हूँ, क्योंकि मैंने एक दफ़ा सुना था कि इस्लाम कहता है कि जान के बदले जान और कान के बदले कान। तो हमारा टीचर फिर ये कह रहा था कि इस्लाम बहुत ज़ालिम मज़हब है। तो मैंने पूछना था कि इस्लाम ही ऐसे क्यों है, और हम अपने टीचरों को क्या जवाब दें? सवाल ये है कि तौरात क्या कहती है? तौरात पहले तो उसे कहो तौरात पढ़ो। ज़ालिम मज़हब तो यहूदियों का है जो हर तो छोड़ते नहीं। कुरान करीम तो ये कहता है कि बदले में है, लेकिन अगर तुम अगर दियत दे देते हो, उसके रिश्तेदार माफ़ कर देते हैं, हैं
तो कुछ पैसे दे के, दियत दे के, कुछ माल दे के उसको बख्शा भी जा सकता है, ठीक है। जिसने किसी को कत्ल किया वो जालिम नहीं है, और उसकी सज़ा अगर उसको दी जाए तो जो हुकूमत कानून जो उसको सज़ा देता है वो जालिम है। हालांकि कानून को फिर इस्लाम ये भी कहता है कि अगर तुम्हारे इसके रिश्तेदार तुम्हें उसके माफ़ कर देते हैं, उसको बग़ैर लिए भी कुछ माफ़ कर सकते हैं और उसके ले के भी कुछ, उसके कम्पनसेट करने के लिए कुछ जुर्माना डाल के उसको, उसको दियत कहते हैं, हैं उसको माफ़ कर सकते हैं। तो इस्लाम तो सज़ा देता है लेकिन साथ माफ़ी की भी बात करता है। इस्लाम सज़ा देता है लेकिन कहता है कि अगर इस्लाह बग़ैर सज़ा के हो सकती है तो इस्लाह करो। इस्लाम का कानून बड़ा बैलेंस कानून है। उसे कहो तौरात पढ़ो पहले, तो अपने यहूदियों को जालिम कहो, फिर देखूंगा यहाँ जर्मनी में यहूदियों को जालिम कह कर बचता है कि नहीं, हैं वो एंटी सेमिटिज़म का हो जाएगा कानून पास है ना, हो जाएगा ना, किसी यहूदी को बुरा कहो मार देंगे तुम्हें, हैं उसे टीचर को कहो तुम कहते हो तौरात दे दिखाओ पहले, तुम बोलो पहले कुरान को, उस बात बाद में करना, पहले तौरात की बात करो कि वो क्या कहता है, ठीक। डरने की ज़रूरत नहीं होती, कॉन्फिडेंस से पेश किया करो जी। चलो तुम खड़ी हो जाओ इधर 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 सामने खड़ी हो ना, खड़ी हो तो नज़र आएगा ना किसको देना माइक्रोफोन। सलाम प्यारे हज़रत। वालेकुम सलाम। मेरा नाम तहरीम अहमद है। मैंने मेरा पास दो सवाल हैं। मैंने पहले पूछना था कि जब डॉक्टर पहले से बता देते हैं कि मरने वाले हैं, फिर असिस्टेंट डाइंग यूज़ करना मरने से पहले बता देता है, तुम्हारा सवाल ही गलत है। डॉक्टर को खुदा है जो बता देता है कि मरने वाले हैं जी। डॉक्टर खुदा है जो बता देता है कि मरने वाले हैं तुम। सवाल यह है कि तुम ये कहती हो, सवाल यह है कि बाज़ बीमारियां ऐसी होती हैं और इंसान ऐसी स्टेज पर चला जाता है जहां इंसान के ऑक्सीजन भी नहीं काम कर रही होती, उसको वेंटिलेटर पर रखा होता है, ठीक है, या उसके गुर्दे काम नहीं कर रहे, या उसके और कोई ऑर्गन जो फंक्शन नहीं कर रहे और जिसकी वजह से मौत वाकई होनी है, ब्रेन डैमेज हो चुका हुआ है, ठीक जी। उस वक्त वो जो आर्टिफिशियल उसको ऑक्सीजन दी जाती है या वेंटिलेशन पर रखा जाता है या मशीनें इस्तेमाल की जाती हैं, तुम ये पूछना चाहती हो कि आया उनको रखना चाहिए कि नहीं, ठीक, ये कहती हैं। नहीं नहीं, होता है कोई टेबलेट्स या इस तरह दे देते हैं ताकि आराम से नहीं, नहीं नहीं। अच्छा ये कहती डॉक्टर ये कहते हैं मरना चाहता ही कि डॉक्टर को कहते हैं, बंदा खुद कहे मैंने मरना चाहता हूँ। नहीं, जब कोई इस तरह की बीमारी हो कि वो सवाल ये है। अच्छा फिर तुम्हारा सवाल ये है कि आया मर्सी किलिंग जायज़ है कि नहीं जी, यही सवाल है ना जी। मर्सी किलिंग पर सवाल है ना जी, जिसमें ऑस्ट्रिया में कानून है, है? जी ऑस्ट्रिया में है ना, ऑस्ट्रिया में मेरा ख्याल कानून है कि अगर कोई बीमार हो जाए तो डॉक्टर उसको दवाई देते हैं या टीका लगाते हैं, और जो तंग आ गया अपनी लंबी बीमारी से, उसको असाबी बीमारी है या डिप्रेशन की बीमारी है या ओल्ड एज की बीमारी है, कोई उसको पूछने वाला नहीं है जी, तो उसको टीका लगाएं और मार दें जी, ठीक है, ये सवाल पूछना चाहती है जी, ठीक है। जर्मनी में तो ये कानून नहीं है ना? नहीं है। यूके में भी नहीं, बाद मुल्कों में है, ठीक है, इसलिए लोग वहाँ से यूके से और यहाँ से उन मुल्कों में जाते हैं और वहाँ जाके मर जाते हैं। सवाल ये है जब तक अल्लाह ताला किसी को ज़िंदा रखना चाहता है तो उसके घर वालों का काम है उसकी खिदमत करें, उसको पालें, हैं, कोई ज़िंदा है तो जब अल्लाह ताला ने मौत देनी होगी तो आप ही दे देगा। कभी किसी की लंबी बीमारी चल रही हो सकता है उसके गुनाहों की बख्शिश के सामान पैदा हो रहे हों, हैं, तो तुम उसको क्यों मारना चाहती हो, इसे गलत है, इस्लाम में जायज़ नहीं है। और मैंने फिर एक और सवाल था कि आपके पास एक आईडी कार्ड है? मेरे पास एक आईडी कार्ड जी, मेरा अपना जी। आईडी कार्ड मेरा मुल्क का या जमात का? हर एमडी के पास होता है सर। मेरे पास है, एम कार्ड मेरा भी है, मैं भी जहाँ जलसे भी जाऊँ तो मैं दिखा के अंदर एंटर हो सकता हूँ बल्कि तुम्हारी जलसे की ड्यूटियाँ लगती हैं तो सबसे पहले मैं अपना कार्ड चेक कराता हूँ ताकि मेरी एंट्री हो जाए। हाँ पीछे दे दो उसको, चलें दे दें इसको ही दे दें। अस्सलाम वालेकुम प्यारे हजूर, मेरा नाम जाज़बा अरशाद है, मैं जमात वुड्सबुक से हूँ। और मेरा सवाल ये था कि
एक वक्त अजो एक लड़की जो वक्फे नाम में आया डॉल मैचर बन सकती है क्या? अजो डॉल मैचर क्या जी? या ट्रांसलेटर, ट्रांसलेटर बन सकती है? हाँ ज़रूर बन सकती है, बनना चाहिए, यही तो मैंने कहा है बनो। कई दफ़ा मैं कह चुका हूँ, इतनी दफ़ा कह चुका हूँ, तो अभी यही नहीं पता लगा 15 साल की होगी वक्फे नाम की बच्ची। नहीं इससे कोई कोई लोग मुझे कहते हैं कि नहीं इजाज़त होती। नहीं इजाज़त है, ज़रूर है, बल्कि अच्छी बात है, ट्रांसलेटर बनो और फिर इतनी अच्छी लैंग्वेज हो जाए तुम्हारी अपनी लैंग्वेज जर्मन या कोई और लैंग्वेज सीखो ताकि किताबें भी ट्रांसलेट कर सको, लिटरेचर को ट्रांसलेट कर सको। सो ठीक है, शुक्रिया। पीछे दे दो, चलें इसी को दे दें। हाँ अस्सलाम वालेकुम प्यारे हुज़ूर, मेरा एक सवाल है कि रोज़ा रखने की सही उम्र क्या है? जब तुम बर्दाश्त कर सकती हो, कोई उम्र नहीं है। सवाल यह है अगर तुम स्टूडेंट हो और तुम्हारा बढ़ने की उम्र है, लोग ज़बरदस्ती पर आदत डालनी हो तो रोज़ा रख लेना चाहिए, छोटे रोज़े हों तो। लेकिन आजकल तो 18-19-20 घंटे का रोज़े होते हैं, इसलिए छोटी उम्र को और स्टूडेंट को अगर स्कूल जा रहे हैं तो नहीं रखने चाहिए। 18 साल की उस्ता तरह 18 साल की उम्र में जब आदमी पूरा तरह मैच्योर हो जाता है उस वक्त रखना चाहिए, लेकिन उससे पहले कभी कभी रोज़े रख लेने चाहिए आदत डालने के लिए। लेकिन अगर इतनी कमज़ोर हो तुम्हारी तरह कि रोज़ा रखो 18 घंटे का और शाम को ज़ोफ़ में पड़ जाओ तो उसका कोई फ़ायदा नहीं। रोज़े का मकसद है दुआ करना, इबादत करना है। अगर सारे दिन भूखे रहे कि 5 नमाज़ें भी नहीं पढ़ी जाती तुम्हारे से, तो फ़ायदा क्या रोज़े का है? फिर कुरान भी पढ़ना चाहिए, नमाज़ें भी अच्छी तरह पढ़नी चाहिए, सुबह तहज्जुद भी उठ के पढ़नी चाहिए। अगर ये सारे काम कर सकती है तो ठीक है, नहीं तो फिर 17-18 साल की उम्र में जब थोड़ा बालग हो जाता है उस वक्त, बड़े हो जाते हैं उस वक्त रखो। ठीक, बाकी आदत डालने के लिए पहले भी 10-11-12 साल की उम्र में बच्चे रख लेते हैं रोज़े। हाँ 7 वाली को दे दें। अस्सलाम वालेकुम प्यारे हुज़ूर, मेरा नाम समीला जंजू है, मैं हाइडलबर्ग से आई हूँ। मेरा सवाल है कि जब हम आपको जर्मन ख़त लिखते हैं, क्या आप वो हमारे जर्मन ख़त को पढ़ते हैं? जर्मन तो मुझे आती नहीं है, इसलिए तुम्हारा ख़त उस तरह नहीं पढ़ता, लेकिन उस जर्मन तुम्हारे ख़त का ट्रांसलेशन होके ना उसकी समरी बन के मेरे पास आ जाती है, वो मैं ज़रूर देख लेता हूँ। फिर जो जो कोई बात जवाब देने वाली हो तो उसको मैं उस पर लिख देता हूँ, नहीं तो जो दवाइयाँ हो उसके सिर्फ दवाइयाँ लिख के तो उसको कह देता हूँ, उनको मैंने बताया हुआ कि ये जवाब दवाइयाँ जवाब दे दें, वो दे देते हैं जर्मन ज़बान में। लेकिन सारे ख़त जो तुम्हारे आते हैं मेरे सामने से गुजर जाते हैं, उनकी समरी बन के आ जाती है मेरे सामने, तुम्हारे नाम आ जाते हैं मेरे सामने। ठीक है, चलो ये दे दो। अस्सलाम वालेकुम प्यारे, हाँ तो इसने खड़ा किया था, दे लिया तुमने, चलो खैर अब तुम कर लो। अस्सलाम वालेकुम प्यारे हुजूर, मेरे पास दो सवाल है। मेरा पहला सवाल है कि आप ये जो क्लास होती है उसे वक्फनों के बच्चों के साथ क्यों रखते हैं? किसने कहा है वक्फनों के बच्चों के साथ रखते हैं? नहीं मेरा मतलब है कि जो दूसरी बच्ची है, यूके में क्लासें होती हैं दूसरों के साथ भी होती रहती हैं, कल तो तुम्हारे जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट थे उनके साथ भी दो हुई हैं, जर्मनी में भी हुई हैं। ठीक है, लड़कियाँ छह यूनिवर्सिटी स्टूडेंट उनके साथ हुआ है, लंबी चौड़ी मुलाकात हुई है, हाँ ठीक है, घंटे से ज़्यादा की हुई। अगर वक्त हो तो दूसरों के साथ भी रह लेता हूँ। वक्फे नौ इसलिए कि वक्फाते नौ को ज़्यादा उन्होंने वक्फ किया हुआ है और उनको ज़रूरत है, उन्होंने क्योंकि दीन के काम करने अपने आप को पेश किया है कि दीन के काम के लिए वो आगे आएँगी, इसलिए उनको ज़्यादा तवज्जो देने के लिए करता हूँ ताकि वो ट्रेन ज़्यादा हो जाए तो बाकियों को भी ट्रेनिंग दे सकें। और अगर वक्त हो तो दूसरों के साथ भी कर लेता हूँ, यूके में बाज़ दफ़ा कर लेता हूँ दूसरों के साथ भी। ठीक ठीक है, हाँ और मेरा बोलो बोलो आ रही है मुझे आवाज़। और मेरा दूसरा सवाल है कि क्या आप मुझे बता सकते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में 9 बीवियाँ थी या 10 बीवियाँ थी, क्योंकि इसका मुझे सही नहीं पता है। हाँ सल्लम के ज़माने में 9 बीवियाँ थी, आपकी 9 बीवियाँ मेरा ख़्याल है 7 एक वक्त में थी, तो या 9 थी एक वक्त में, लेकिन आ सल्लम के लिए सिर्फ इजाज़त थी क्योंकि आप सही तरह हक अदा कर सकते थे उनका। बाकी मुसलमानों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बाज़ हालात में, हर एक को ज़रूरी नहीं है, बाज़ हालात में अगर शर्तें पूरी हो सकती हैं, तमाम कंडीशन पूरी हो सकती हैं और ज़रूरी बीवी रखने की, और फिर बाज़ ऐसी चीज़ें जिनसे ज़रूर है कि शादी करना ज़रूरी हो जाए, इसलिए इजाज़त है, अदरवाइज़ ये नहीं है। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि अगर मर्दों को पता हो
कि शादी करके औरत अपनी बीवी का हक अदा करने की कितनी बड़ी ज़िम्मेदारी है और कितना बड़ा गुनाह है उसको ज़िम्मेदारी को ना अदा करने का, तो और कितनी अल्लाह ताला फिर सजा देगा, तो शायद मर्द एक शादी भी ना करें। ठीक है, बड़े औरतों के हक हैं, उस हक को अदा करना ज़रूरी है। साथ वाले को दे दो। अस्सलामुअलैकुम प्यारे हुज़ूर, मेरा नाम शांतुल काहलू है और मेरा सवाल है कि जो आप टोपी पहनते हैं कि इसका मतलब क्या है? टोपी का मतलब पगड़ी है। ये रवायत है, हज़रत मसीह अलैहि सलाम पहना करते थे, खुलफा पहनते हैं, इसलिए रवायतन चल रहा है। इसकी कोई सिग्निफिकेंस ऐसी नहीं है कि ज़रूरी कोई शरी हुक्म है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो और तरह की पहना करते थे, इमामा हैं मुख्तलिफ वक्तों में मुख्तलिफ थी, अरबों में वैसे भी इतना रिवाज नहीं। हज़रत उमर एक छोटी सी टोपी पहना करते थे। एक वाक़ आता है कि एक बादशाह था, रोमन बादशाह, उसने उसके सर में बड़ी दर्द होती थी, गालबन रोम का था, तो उसको ख्वाब आई कि जो इस्लाम का खलीफा है उसकी टोपी तुम मंगा के पहनो सिर पे, तो तुम्हारे सर दर्द हट जाएगी। या उसको किसी ने बताया तो उसने हज़रत उमर को लिखा कि मुझे अपनी टोपी भेजें, मेरे सर में दर्द होती है। तो हज़रत उमर ने अपनी एक पुरानी सी टोपी, जिसके छोटी सी टोपी थी, जैसा तुमने अपने सर पे बांधा हुआ है ना नकाब के हिजाब के ऊपर, मेरा ख्याल इतनी सी चीज़ है ना, पहले इस तरह की टोपी जिन्हें हाजी भी पहनते हैं, हम लोग पहनते हैं, मैं भी घर में नमाज़ पढ़नी हो तो छोटी सी टोपी पहनता हूँ, हैं। तो वो टोपी जिसको गंदी मैली टोपी थी, सर पे तेल लग लग के उसको तेल की बिल्कुल ऑयली हुई हुई थी, हैं पुरानी, वो भेज दी। बादशाह को बड़ा गुस्सा चढ़ा कि मैं इतना बड़ा बादशाह, मुझे ये टोपी भेज दी गंदी सी, मैं नहीं पहनूँगा। उसको इतनी शदीद सर दर्द हुई के बर्दाश्त नहीं हो रही थी। उसने खैर, उसने कहा ठीक है देख लेते हैं, उसने टोपी पहनी तो सर दर्द हट गई। फिर उसने उतार दी कि नहीं मैं नहीं अब पहनूंगा, सर दर्द ठीक हो गई। कुछ अरसे के बाद दोबारा उसको सर दर्द हुई, फिर मजबूरन पहननी पड़ी, तो इस तरह उसके सर दर्द हटती थी, उसकी बरकत थी टोपी की। लेकिन बहरहाल कहने का मतलब ये है कि टोपी की खास, कोई ख़ास किस्म की टोपी की अहमियत नहीं है। असल चीज़ ये है कि एक अल्लाह ताला के यहाँ इबादत करने के लिए जाना है, या वैसे आउट ऑफ रिस्पेक्ट तो मैं उस वक्त तो अल्लाह ताला की इबादत के लिए टोपी पहननी पहननी, सर ढांकना है, लेकिन वैसे भी एक अच्छा लिबास है, हमारे रिवाज भी है, इसलिए पहनी जाती है। ठीक, चलो उस पीछे वाले को दे दो, साथ में एक लाइन में हो गई सारी। हाँ खड़ी हो। अस्सलाम वालेकुम प्यारे हज़ूर, मेरा नाम माहूम अहमद है, मैं सिटी हमबर्ग से हूँ। प्यारे हज़ूर, मेरा सवाल ये है कि हदायत देने का फ़ैसला अल्लाह ताला करता है किस इंसान को देनी है, और जिन लोगों को हदायत नहीं मिलती क्या वो गुनाहगार हैं? सवाल ये है कि अल्लाह ताला ये फरमाता है कि मुझे पता है किसने हदायत लेनी है। ठीक, अल्लाह ताला को इंसान के अंजाम का पता है। ठीक, और अल्लाह ताला ये फरमाता है कि तुम्हारा काम पैगाम पहुंचाना है तो अपना फ़र्ज़ अदा करो। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यही फरमाया कि आपका काम तबलीग करना है, आसलम फरमाया है आप तबलीग करें। उनको हदायत कौन पता है कौन नहीं पता, ये मुझे पता है किसने हदायत पानी है, लेकिन हदायत ज़रूर करो। इसलिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़माने में मक्का के लोगों को तबलीग की ना, सारों को, सबकी हदायत के लिए दुआ भी की होगी। ठीक, बल्कि आपने दुआ की दो आदमियों के लिए कि अगर ये दो मुझे मिल जाएं तो मेरे पास एक ताकत आ जाएगी, उनमें से एक अबुल हकम, जिसको बाद में हम अबू जहल कहते हैं, वो था, और एक हज़रत उमर थे। अल्लाह ताला की को ये पता था कि हज़रत उमर ने हदायत पानी है, इसलिए उनको एक वाक़या हो गया और कुरान शरीफ की एक आयत ने उनकी हदायत का सम्मान कर दिया। ठीक, और अबू जहल, अबुल हकम जो था वो जाहिल होके, अबू जहल होके मर गया, उसको हदायत नहीं मिली। ठीक, इसलिए हमें नहीं पता कि किसने हदायत पानी है। ठीक, लेकिन हमारा ये काम है हर एक को हदायत का पैगाम पहुंचाएं। ठीक, और अगर कोई हदायत नहीं पाता तो वो अपने अमलों की वजह से नहीं पाता। इसलिए जब अल्लाह ताला उससे ये पूछेगा कि तुम जब हदायत तुम्हें मिल गई तो तुमने क्यों नहीं माना, हैं, अल्लाह ताला को ये इल्म तो है कि उसने नहीं मानना था, लेकिन अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि तुमने नहीं मानना। बाज़ लोग मान जाते हैं उसके बाद मुर्तद हो जाते हैं,
ठीक, इसलिए जो जुर्म करते हैं उसकी सजा तो उसको देगा अल्लाह ताला, क्या देता है किस तरह देता है ये अल्लाह ताला बेहतर जानता है। ठीक, हाँ। और हजूर मेरे पास एक और चीज़ है। हाँ? आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जब हम वर्क की लजना और लजना नहीं लजना ही लजना और औरतें नासरात आई थी जी। हाँ? आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि हम मस्जिद में ठहर सकते थे और अच्छा, तो सब कुछ देख सकते थे। वहाँ गई थी जी। अच्छा, और मुझे जामे बहुत अच्छा लगा था। अच्छा, कमाल कर दिया, खत लिख दिया था मुझे मेरा खरा शुक्रिया का जी। दिखा था कि नहीं? नहीं अभी मुझे लगता नहीं। तुमने खत ही लिखा? नहीं, तुम्हें लगता ही है अभी तक? कोई कई औरतों ने लिख दिया था मुझे शुक्रिया खत, जजाकल्ला। पीछे दे दो, पीछे दे दो, वो उसे एनकोम वाली को दे दो। हाँ, अस्सलाम वालेकुम प्यारे हजूर, मेरा नाम अलीना मुनीर है और मेरा सवाल था कि जमाती कामों को और अपने स्कूल को साथ साथ ठीक रखने के लिए और कितनी मेहनत करनी चाहिए? तुम पढ़ाई कर रही हो स्कूल में जी, अपनी पढ़ाई की तरफ पूरी तवज्जो दो, ठीक है, अपने स्कूल का रोज़ काम करो आके, हैं जी, स्कूल की जो पढ़ाई की तवज्जो है पूरी तरह दो। उसके बाद जो वीकेंड है उसमें एक दिन तो कुछ घंटे चंद घंटे जमाती काम को दे सकती है, दो, ठीक है, अगर दो दूसरा दिन भी दे सकती है दो, लेकिन बहरहाल जो पढ़ाई इसलिए इस मकसद से करनी है कि ये इल्म हासिल करके मैंने जमात की खिदमत करनी है जी। और अगर अब वक्त ज़ाया कर दिया इस पढ़ाई का तो फिर दो साल बाद वक्त दोबारा नहीं मिलेगा, लेकिन जमाती काम के लिए दो साल बाद वक्त मिल जाएगा इंशाल्लाह ताला, हैं, इसलिए। लेकिन आदत डालने के लिए साथ साथ वीकेंड पे कुछ ना कुछ वक्त, इजलास अगर होते हैं या और कोई काम सपुर्द है तो घंटे दो घंटे में हो जाता है। ऐसा कौन सा काम है आप लोगों के पास जो सारा दिन लग जाए, ख़त्म ही ना हो, गप्पे मारनी हो तो और बात है, लजना बैठ के गप्पे मारती रहती है, हैं, बाकी काम शाम तो घंटे में ही ख़त्म हो जाते हैं। ठीक, और मेरा दूसरा सवाल था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ जो फिरौन थे उनका कुछ लोग कहते हैं कि वो आखिरी फिरौन थे, क्या वो सच में आखिरी फिरौन थे या उनके बाद भी कोई फिरौन पैदा होते ना? फिरौन तो जब पैदा होते ही रहे हैं, फिरौन तो पहले भी बाद में भी पैदा होते रहे हैं, वो भी महफूज हो गया था फिरौन जो दरिया में डूबा था उसका जिस्म है जी, और उसके बाद फिरौन बना। तो मूसा तो हिजरत कर गए थे वहाँ से, अपने इलाके में चले गए थे, कनान की तरफ आ गए थे, तो वहाँ फिरौन तो पैदा होते रहे हैं मिस्र में। ठीक, तारीख फिरौनों की तारीख तो बड़ी पुरानी है, चलती रही है, जो बादशाह कहलाते थे वो फिरौन का, फिरौन तो एक टाइटल था ना बादशाहों का, बादशाह तो नहीं ख़त्म हो गई थी वहाँ, तो बादशाह तो रही वही फिरौन थे। ठीक है, चलो पीछे पीछे दे दो, हाथ खड़ा रखो, जिस पीछे दे दो ना माइक्रोफोन, बैठ जाओ। हाँ, अस्सलाम वालेकुम प्यारे हजूर, मेरा नाम अब्दुल काफ़ी है, मैं जमात लीमा साइंस हूँ। हजूर मेरा सवाल है कि हम वक्फ़िनों जमात के तरीके के लिए सबसे अच्छा क्या कर सकते हैं? सबसे अच्छा ये कर सकते हैं कि अच्छी तालीम हासिल करें और इस तालीम के साथ साथ अपनी नमाजों और दुआओं की तरफ तवज्जो दें, अल्लाह ताला से ताल्लुक़ पैदा करें, इसके साथ साथ कुरान करीम पढ़ें। 15 साल 14 साल 13 साल 14 साल 15 साल की हो गई है ना, इसके साथ कुरान करीम पढ़ें, उसको समझें, उस पर अमल करने की कोशिश करें, जमात के लिए कदीनी इल्म हासिल करें, ख़ुद भी इख्तियार करें और आगे फिर बताएं, और फिर इंशाल्लाह ताला जब शादियां हो जाएंगी तो अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करें, इसके अलावा अपने माहौल में लजना की लड़कियों की तरबियत करें अच्छी, ठीक है, फिर कुछ बन जाओगी, अगर डॉक्टर बनती है तो डॉक्टर करके खिदमत करोगी, इंजीनियर बन जाओगी तो कुछ हद तक आर्किटेक्ट, लेकिन ट्रांसलेटर और टीचर बन जाओ तो ज़्यादा अच्छा बात होगी, हैं? और हजूर जज़ाकल्ला कि आप हम के लिए हम सब के लिए टाइम देते हैं। अच्छा, जज़ाकल्ला, बैठ जाओ, पिछली को दे दो, पिछली को खड़ी हो जाओ, बुरके वाली काला काला स्कार्फ पहना हुआ इसने, यही। हाँ, अस्सलाम वालेकुम प्यारे हजूर, क्या उम्र है? 15 साल। अच्छा, चलो, मेरा नाम ज़ोफ़शान सरवर है, मैं जमात निदा से हूँ। मेरा सवाल ये है, जब हम दूसरों को तबलीग करते हैं तो हम कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जब सूली पर चढ़ाया गया
तो उनकी फिर पसली चेक की गई थी तो उन तो उस वक्त पानी और खून निकला था। तो साइंसी लिहाज से ये कहाँ साबित है कि पानी और खून निकले तो वो इंसान जिंदा होता है? पहले साइंस पढ़ो ना, फिर तुम्हें पता लग जाएगा। हैं, पसली चेक नहीं की गई थी, नेदा यूं करके पूछा, इंसान जब जिंदा होता है ना, जब जिंदा हो, दिल धड़क रहा हो, तभी वहाँ से रिसता है खून, ठीक है। मुर्दा आदमी के जिस्म से खून नहीं रिसा करता, ठीक है। जब वो सिपाहियों ने नेजा यूं करके फेरा उनके जिस्म पे, तो वहाँ से खून निकला, साथ हल्का सा पानी जैसा भी था, तो उसके साबित हुआ कि वो ज़िंदा थे। और उसके बाद उसको साबित हुआ कि उन हवारियों ने उसके बाद फिर मज़ीद सबूत ये है कि उनको एक तय खाने में रखा, कमरे में रखा, फिर वहाँ एक मरहम ईसा एक दवाई बनाई गई जो मरहम ईसा के नाम से मशहूर है, वो उन पर लगाई गई ऑइंटमेंट। अगर वो मुर्दा हो गए थे तो उनके ज़ख्मों को हील करने के लिए दवाई लगाने की क्या ज़रूरत थी, ठीक है। तो साइंसी तौर पे ये साबित है कि इंसान ज़िंदा हो तो तभी खून निकलता है, नहीं तो नहीं निकलता। मेरा दूसरा सवाल ये था कि एक हदीस है, ईसा और मैदी एक ही वजूद हैं, इसकी ज़रा वजाहत करते हैं। वजाहत क्या करते हैं, हम मानते हैं तो वजाहत की ज़रूरत क्या है? तुम नहीं मानती, तुम मानती हो मसीह माऊद अलैहिस्सलाम हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम मसीह माऊद हैं जी। मानती हो जी, तुम ये मानती हो मैदी माऊद हैं जी, बस एक वजूद हो गया। यही हदीस थी, मसीह और मैदी दो मुख्तलिफ वजूद नहीं हो सकते, क्योंकि फिर आपस में एक एक ने आना है प्यार मोहब्बत की तालीम देना है, दूसरे ने आना है तलवारें चलानी है, तो काम किस तरह बनेगा? हैं, ना मुसलमानों में से कोई बचेगा, ना ईसाइयों में से बचेगा। हाँ, सलम ने जो फरमाया उस हदीस से साबित होता है कि एक ही वजूद के दो नाम हैं, वो मुसलमानों के लिए मैदी होगा, उनको हदायत देगा, और बाकी ईसाइयों के लिए मसीह माऊद होगा, और बाकी मज़ाब के लिए भी। इसलिए हज़रत मसीह अलैहि सलाम ने फरमाया कि बल्कि आपको इल्हाम भी हुआ जरीउल्लाह फी हुलूलिल अंबिया, कि आप जरीउल्लाह हैं, सब फरमान हैं अल्लाह ताला के, और तमाम नबियों के जिस्म में आप आए हैं। इसलिए आपने कहा मैं क्रिश्चन भी हूँ, मैं कभी आदम कभी मूसा कभी याकूब हूँ, नीज इब्राहिम हूँ, नस्लें हैं मेरी बेशुमार हैं। फिर आपने कहा मैं क्रिश्चन भी हूँ, हिंदुओं के लिए भी हूँ, बुद्धों के लिए भी हूँ, हर एक के लिए आप आए, तो आप सब कुछ हैं, सिर्फ मसीह और मैदी क्या, सारा कुछ ही हैं आप, ठीक है। और एक एक ही आदमी अगर आए तभी दुनिया का फसाद ख़त्म हो सकता है। अगर मुख्तलिफ किस्म के नबी उतरने आज शुरू हो गया अगर अब, तो फिर फसाद ख़त्म नहीं होगा, नए सिरे से फसाद शुरू हो जाएगा, ठीक। एक हाथ पे इकट्ठा करने के लिए ज़रूरी है कि मुसलमानों के लिए वही आता और ईसाइयों के लिए वही आता और बाकी मज़हबों के लिए वही आता, ठीक। पीछे दे दो, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारा हुज़ूर, मेरा ये सवाल है कि कोई लोग मज़हबी नहीं होते तो कोई लोग मज़हबी नहीं होते तो जब हम उनके साथ बात करते हैं तो हम कहते हैं कि अल्लाह मियां ने सारा कुछ बनाया है, लेकिन फिर वो ये पूछते हैं कि अल्लाह मियां को किसने बनाया है? अल्लाह कौन है? सवाल है कि पहले तो जिस जो अल्लाह को ही नहीं मानता, तुम उसको अगर ये कहोगे कि अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला ने मज़हब भेजा और ये सब कुछ किया, तो उसको कहेगा अल्लाह ताला को मैं मानता ही नहीं, मुझे इससे क्या, मज़हब की बात है तो ठीक है ना। उसको पहले तो ये बताओ और मनवाओ कि खुदा है, ठीक है। वो ये मानते हैं कि कोई ताकत है, कोई ताकत है जो सारे जो निज़ाम है उसको चला रही है यूनिवर्स के, ये मानते हैं ना, एक नेचर के ज़रिए से चल रहा है ना, ये मानते हैं ना। वो उस ताकत को किसने बनाया? वो कहेंगे उस ताकत के ऊपर कोई ताकत है, जिस ताकत पे भी लेती जाओ आखिर एक हद पे पहुंच के कोई ना कोई बात माननी पड़ेगी ना, कोई ताकत है, जो ताकत उनके नज़दीक आखिरी ताकत है वही खुदा है, ठीक है। खुदा ताला को बनाने की ज़रूरत नहीं है, फिर बनाने लगे तो किसको, किस चीज़ ने बनाया, उस जो उनके नज़दीक एक ताकत है उसको किसने बनाया? खुद ब खुद बन गई, अगर वो खुद ब खुद बन गई तो खुदा भी खुद ब खुद बन गया, ठीक। तो मैं वो किताब है हमारा खुदा बच्चों के लिए, तो वो भी समझ में आने के लिए अच्छी आसान किताब है,
पता नहीं उसका जर्मन में तर्जमा हुआ है कि नहीं, इंग्लिश में तर्जमा आवर गॉड हो के नाम पे हो गया है। वो किताब पढ़ो और उसको पढ़ के फिर बताया करो कि खुदा है और किसने बनाया और किस तरह बना, ठीक है? पीछे दे दो, खुद पढ़ा भी तो करो, वक्फे नौ बन गई हो तो कोई इलम हासिल करो अपना भी। मेरा नाम खदीजा नासर है और मैं स्ट्रॉ नवीद से आई हूँ। मेरा सवाल ये है कि जब आप जेल में थे तो फिर आप पांच वक्त नमाज कैसे पढ़ सके? ओहो हो, बड़ा ख़तरनाक सवाल कर दिया तुमने। मेरी आवाज़ आ रही है जी? अच्छा, मैं जेल में था ना तो हम चार आदमी थे जेल में एक कमरे में, हम बाजमात नमाज पढ़ते थे, बल्कि जुमा भी पढ़ते थे। पहला जिस दिन मैं जिन्होंने जेल में किया है उस दिन तो पुलिस स्टेशन में रखा था, उस दिन जुमा था, ठीक है? तो पहला जुमा हमने वहीं पढ़ा था, उस पहले जुमे को मैंने खुतबा दे के जुमा पढ़ाया था उन सबको, उन्हें पीछे तीन आदमी मेरे पीछे जमात पढ़ते थे, पढ़ लेते पढ़ते थे, नमाज़ें भी पढ़ते थे, बाजमात नमाज़ें भी पढ़ते थे, नफल भी पढ़ते थे, कुरान भी पढ़ते थे, बैठे हुए थे, पहले काम तो कोई था नहीं, हैं नमाज़ें दुआएँ करते रहते थे या किताबें पढ़ते रहते थे। इजाज़त आपको दे दी थी? हाँ, इतने जेलर इतने शरीफ थे, वो बेचारे बड़ा एहतराम करते थे, कानून के तहत बेचारे कुछ कह नहीं सकते थे क्योंकि जिनको उनके जो जो वज़ीर आला और दूसरे सरकारी अफसर थे उनकी वजह से उन्होंने जेल में डाला था, लेकिन जेलर खुद शरीफ आदमी था, तावन करता था। अच्छा, उसको दे दो आखिर में, सब्ज़ हल्के सब्ज़ वाली, इधर देखो, इधर इधर देखो, इधर खड़ी हो जाओ, हाँ खड़ी हो जाओ। अस्सलाम वालेकुम प्यारे हजूर, मेरा नाम जाज़वा मुनीर है। मेरा सवाल है कि अगर रमज़ान में कुछ रोज़े छूट जाएं तो क्या शवाल के रोज़े में पूरे किए जा सकते हैं? एक तो यह अभी तो आप लोगों को फ़र्ज़ ही नहीं नमाज रमज़ान के रोज़े, अगर फ़र्ज़ हो जाएंगे तो ज़ाहिर है बाज़ हालात में औरतों को बाज़ रोज़े छोड़ने पड़ते हैं, ठीक है? और उसके बाद जब रमज़ान ख़त्म हो जाए तो शवाल के छः रोज़े रख के लगातार या शवाल के महीने में, दोनों सूरतें ठीक हैं, वो रख लो और फिर बाद में किसी वक्त बाकी जो रमज़ान के छूटे हुए रोज़े हैं ना वो पूरे कर लो। रमज़ान के छोड़े हुए रोज़े सारे साल में पूरे हो सकते हैं, लेकिन शवाल के रोज़े सिर्फ शवाल के महीने में ही करने ज़रूरी हैं। इसलिए हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से भी एक रवायत है कि आपने फरमाया कि हम तो जो अगला रमज़ान शुरू होने से एक महीना पहले बाज़ दफ़ा पिछले रमज़ान के रोज़े पूरे किया करते थे और शवाल के रोज़े भी रखा करते थे। साथ वाली को दे दो, साथ वाली पीछे वाली को आता कर तुम दे दो, चलो खैर। अस्सलाम वालेकुम प्यारे हुज़ूर, मेरा नाम है तमज़ला महमूद। क्या कहना है? मेरे दो सवाल हैं और पहला, पहले एक सवाल तो करो ना जल्दी से। जी मैं वो जर्मन में कर सकती हूँ, कोई ट्रांसलेट कर सकता है कि मुझे? जर्मन में करोगी या कोई ट्रांसलेट कर सकता है? उर्दू अच्छी वाली है तुम्हारी, बोल दो इसी तरह। कोशिश करूँगी। क्यों है कि अजो? हाँ चलो चलो बोल दो जल्दी, जिसमें बोलना है बोलो, साथ वाली बता देगी। उर्दू मुस्लिम कंट्रीज़ में क्यों है औरतों की इतनी ज़्यादा? तुम जर्मन में सवाल करो, मुझे बता देगी उर्दू में। Also, wieso ist es so, dass in den meisten muslimischen Ländern doch am meisten die Frauen unterdrückt werden als in anderen Ländern? क्या कहती है? ऊंचा ऊंचा बोले जरा आप, ऊंचा बोले। औरतों पे जुल्म ज्यादा क्यों होते हैं? मुसलमान मुल्कों में दूसरे मुल्कों की निस्बत औरतों पे जुल्म ज्यादा क्यों होते हैं? इसलिए कि मुसलमान जो हैं वो इस्लाम की तालीम को भूल गए हैं और अपनी रवायतों पे कायम रहते हैं। अल्लाह ताला ने तो औरतों के हक़ दिए हैं बहुत सारे, अल्लाह ताला ने तो कहा है जब जिस ज़माने में औरतों को हक़ नहीं दिए जाते थे उस ज़माने में भी वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को हक़ दिलवाए, ठीक है? जो एक बाज़ दफ़ा बाज़ मुसाबी देख थे नमाज़ें पढ़ने वाले थे लेकिन मार दिया करते थे अपनी बीवियों को चपेट छपूट, आंसल ने फरमाया इस तरह ना करो, गलत काम करते हो। औरतों को हक़ दिया कि तुम अपने खामदों के सामने बोलो तो उन्होंने इतना ज़्यादा बोलना शुरू कर दिया कि खामदों को फिटाई करनी शुरू कर दी, ठीक है?
پھر ہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دونوں طرف میں اعتدال ہونا چاہیے، اس لیے مردوں کو بھی تھوڑی سی اجازت ہے ایک حد تک، اگر کوئی بڑے غلط کام کرے تو اس پہ ہے، لیکن اس پہ بھی حق ہے کہ قاضی کے پاس جا کے عورت اپنا اگر خامد کر رہا ہے تو ظلم تو بدلہ لے۔ لڑکیوں کو حق یہ دیا کہ ایک لڑکی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور اس نے کہا کہ میرے باپ نے میرا رشتہ کر دیا ہے فلاں جگہ، اور وہ عمر میں بھی بڑا ہے، میں وہاں رشتہ نہیں کرنا چاہتی۔ تو آن سلم نے اس کے باپ کو بلایا کہ تم نے کیوں رشتہ کیا اس کا، اور تو تمہارا یہ رشتہ ختم، میں ختم کرتا ہوں، اور لڑکی کا حق ہے کہ جہاں یہ چاہتی ہے اپنا رشتہ کرے۔ اس پہ اس کے باپ نے کہا ٹھیک ہے، لڑکی نے کہا کہ نہیں، میں صرف عورتوں کا حق قائم کروانا چاہتی تھی، آپ نے حق قائم کر دیا، میں باپ کی اپنی عزت کرتی ہوں، احترام کرتی ہوں، اس سے پیار کرتی ہوں، اس لیے جہاں یہ چاہتا ہے بے شک میرا رشتہ کر دے۔ ٹھیک۔ اور اسی طرح باقی حق جو ہیں، وراثت کا حق ہے، دوسرے حق ہیں، پہلے تو دیے ہی نہیں جاتے تھے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دلوائے، اسلام نے دلوائے، اور بعض دفعہ اب بھی بعض لوگ احمدیوں میں بعض دفعہ جو ان پڑھ لوگ ہیں، دیہاتوں کے گاؤں سے آئے ہوئے لوگ ہیں، جاہل لوگ ہیں، وہ اپنے عورتوں کو، لڑکیوں کو اپنی جائیداد سے محروم کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، یا ان کے بھائی ان کو جائیداد نہیں لینے دیتے، یہ غیروں کے پاس چلی جائے گی۔ خلیفہ ثانی نے ایک زمانے میں ایسے مردوں کو جماعت سے نکالنا شروع کر دیا، سزا دینی شروع کر دی تھی جو عورتوں کا حق ادا نہیں کرتے تھے۔ اب بھی جو نہیں کرتے وہ ہیں، اسی طرح اسلام میں حق ہے، اگر مرد کو طلاق دینے کا حق ہے تو عورت کو ناپسند ہے تو خلع کا حق ہے، علیحدہ ہونے کا۔ تو عورتوں کے حق تو اسلام میں بہت زیادہ ہیں، باقی قوموں میں بلکہ نہیں ہیں، اور جب باقی لوگوں کو بتاؤ تو وہ حیران ہوتے ہیں کہ اچھا اتنے حق ہیں عورتوں کے اسلام میں۔ پچھلے سال یہاں جرمنی کے جلسے میں ہی کروشیا سے آئی ہوئی تھی کوئی وکیل تھی کچھ اور، اس نے بڑے سوال کر دیا کہ عورتوں کے حق نہیں اسلام میں اور باقی مذہبوں میں ہیں۔ جب میں نے اس کو عورتوں کے حق گنوائے تو کہتی ہے آج مجھے سمجھ آ گئی، اس سے پہلے مجھے سمجھ نہیں آئی تھی کہ عورتوں کے تو بڑے حق ہیں اسلام میں۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی کرتا ہے تو انفرادی طور پہ ظلم کرتا ہے، اس کی تو اگر مجھے شکایت ہو جائے تو میں اس کو جماعت سے نکال دیتا ہوں۔ چلو اگلا سوال کیا تمہارا، بس ہو گیا، چلو بیٹھ جاؤ، یہ دے دیں اس کو، ہاتھ کھڑا کیا ہوا برقعے والی نے۔ السلام علیکم حضور، میرا نام آئلہ احمد ہے اور میرا سوال ہے کہ جیسے آپ نے بہت سارے ملکوں کے دورے کی اور بہت ساری جگہیں دیکھیں، تو کوئی ایسی جگہ جو آپ کو بہت اچھی لگی ہو یا پسند آئی ہو؟ جہاں جہاں احمدی اچھے ہیں وہ جگہیں اچھی ہیں، ملک تو سارے اچھے ہوتے ہیں، ہر ملک کا اپنا اپنا ایک خوبصورتی ہے، اللہ تعالیٰ نے جو بنایا ہے دنیا کو خوبصورتی بنایا ہے نا، اور اس کو وہ اللہ تعالیٰ نے جو ایک قدرتی خوبصورتی ہو تو دے دی، لیکن باقی خوبصورتی جو ہے تو وہ انسانوں کی پیدا کی گئی ہے۔ اگر آپ تم بازار میں چلی جاؤ اور سڑکوں پہ بیہودگیاں کرتے ہوں مرد عورتیں، تو وہ خوبصورتی تو نظر نہیں آ سکتی، لیکن جہاں احمدی مخلص ہوں، اللہ تعالیٰ سے تعلق والے ہوں، دعائیں کرنے والے ہوں، نیک لوگ ہوں، اللہ کا بھی حق ادا کر رہے ہوں اور اپنے ارد گرد ہمسایوں کی خدمت بھی کر رہے ہوں، اپنے ساتھیوں کا بھی حق ادا کر رہے ہوں، ایک دوسرے پیار محبت کی ماحول پیدا کر رہے ہوں، تو وہ خوبصورت جگہ بن جاتی ہے۔ جہاں ایسے احمدی ہیں وہ خوبصورت ہوتی ہیں جگہیں، جہاں نہیں ایسے وہ بدصورتیں ہو جاتی ہیں۔ ٹھیک۔ باقی ہر ملک کی اپنی خوبصورتی ہے، جرمنی میں بھی کئی خوبصورت جگہیں ہیں اور یو کے میں بھی کئی خوبصورت جگہیں ہیں، ٹھیک، امریکہ میں بھی خوبصورت جگہیں ہیں اور سنگاپور میں بھی ہیں اور آسٹریلیا میں بھی ہیں، جاپان میں بھی ہیں۔ یہاں پچھلی دفعہ میں وہاں گیا تھا، مسجد کا جو افتتاح ہوا تھا اسکول میں جہاں ہوا تھا، کیا جگہ تھی جہاں لوگوں نے پروٹیسٹ بھی کیا، ہیں ہناؤ نہیں، پچھلی دفعہ جب میں آیا ہوں، بڑی پہنچ گیا ہے ابھی، پچھلے دفعہ جب میں پچھلے سال آیا ہوں، مسجد کا افتتاح کیا تھا ایک جگہ پہ جو فنکشن اسکول میں ہوا تھا، مسجد کو کنورٹ کیا ہے نا، منارہ بنایا ہے میونخ میں، ہاں۔ تو وہاں سے واپسی پہ ہم ایک جگہ گئے تھے، اونچی پہاڑ کی جگہ پہ، وہاں چوٹی پہ آسٹریا کا اور جرمنی کا بارڈر ہے، وہ بڑی خوبصورت نظارہ تھا، جا کے دیکھو، بڑی خوبصورت دیکھنے کی جگہ ہے۔ ہاں یہ کھڑی ہو جاؤ آگے، یہ گرے لباس والی پیچھے، چل ہاں کھڑی ہو جا۔
अस्सलाम वालेकुम प्यारे हुजूर, मेरा नाम काशफा महमूद है, मैं फुडस हूँ और मेरा सवाल ये है कि ये आखिरी सवाल है, वक्त हो गया। अच्छा हाँ, कि एक अहमदी लड़की को इजाज़त है एक लड़के से शादी करने के जो अहमदी नहीं है? नहीं, इसलिए कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने इसके लिए बारे में मना कर दिया है कि जो अहमदी नहीं है अगर उससे शादी करे अहमदी लड़की तो उसी के माहौल में चली जाएगी और उसकी वजह से अहमदियत और अगली नस्ल भी ख़राब हो जाएगी। ठीक है, इसलिए बेहतर यही है, बल्कि यही है हक, क्योंकि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने कहा है, इसको मैं भी बदल नहीं सकता कानून को, कि अहमदी लड़की अहमदी लड़के से शादी करे। बाज़ अहमदी लड़के होते हैं बैत करते हैं और शर्त यही है कि एक साल तक अगर अहमदियत पे कायम रहे अगर नेक है वो। असल माहौल, असल बात यह है कि सिर्फ शादी करना तो से मकसद नहीं है, असल मकसद ये है कि शादी भी हो और आइंदा नेक नस्ल भी चले। ठीक, और नेक नस्ल चलाने के लिए ज़रूरी है कि दीन एक हो लड़के और लड़की का। ठीक, अगर लड़कों को इजाज़त बाज़ दफ़ा दी जाती है तो उसको ये कहा जाता है कि तबलीग करके लड़की को एमडी कर लो। ठीक है, और फिर ये है कि लड़की जो है वो इन्फ्लुएंस में होती है लड़कों के या अपने ससुराल के ज़्यादा शादी के बाद, तो अगर बाहर से कोई लड़की अगर अहमदी लड़के से ब्याहती है तो उसका इम्कान यही है, और अक्सर मैंने देखा है कि बैत करके फिर अहमदियत में शामिल हो जाती हैं, अहमदी होती हैं। अभी भी मुझे कई जोड़े मिले हैं जिन्होंने एक दो को मैं इजाज़त तक दी भी थी तो वो लड़कियाँ बाद में अहमदी हो गई, लेकिन लड़के बहुत कम होते हैं जो अहमदियत की तरफ आएँ, बल्कि बहुत सारे ऐसे वाकयात हुए कि लड़कियों ने गैर अहमदी लड़कों से शादी की और अब मुझे ख़त लिख रही हैं, यहाँ जर्मनी में भी हैं, दो तीन खत तो अभी इन दिनों मेरे पास आए कि जब उन्होंने कहा कि हमने गलती की थी और उन लड़कों से तलाक ले ली क्योंकि वो उन्होंने धोखा दिया था उनको। इसलिए माँ बाप को जो इस्लाम ने कहा है ना, थोड़ा बहुत उनसे भी पूछ लेना चाहिए, सोच समझ लेना चाहिए, लड़की को ख़ुद भी दुआ करनी चाहिए और फिर दुआ करके फ़ैसला करना चाहिए, फिर पूरी तरह जायज़ा लेना चाहिए, सिर्फ जज्बाती तौर पर बयान नहीं करना चाहिए, पूरा माहौल का जायज़ा ले कर फिर अगर दिल की तसल्ली हो और लड़का एमडी हो जाए तो फिर ब्याह हो जाता है। जी, जज़ाकअल्लाह। आगे इधर किसी को देते हैं, देख लेता हूँ किसको देती हैं आप। अस्सलाम वालेकुम प्यारे हुजूर, मेरा नाम दानिया फीस राना है, मैं कराची से। वालेकुम सलाम। मेरा एक सवाल था कि कब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज के वक्त अल्लाह ताला को आसमानों में मिलने गए है, वो ऐसी हजूर ऐसे अल्लाह ताला के साथ बात कर रहे थे, कैसे मैं अब आपके साथ कर रही हूँ? तो ये मिराज तो था, वो कोई जिस्मानी मिराज तो नहीं था कि जिस्म लेके नहीं चले गए थे, इस्लाम इस तरह तो नहीं जाता, वो एक ख़ास कैफियत थी कशफ की या ख़्वाब की या जो भी था वो सूरत हाल। ठीक है, वहाँ आंसलों का जो मुकाम था तो वो तो ऐसा था कि अल्लाह ताला किस सूरत में किस शक्ल में किस तरह बातें करते हैं आमने सामने करता, बल्कि तो जब नहीं भी मिराज हुआ तब भी अल्लाह ताला बातें करता था उनसे। ठीक है, आंसलों का मुकाम ही बहुत बुलंद है। ठीक, वो पिछली को दे दो, और आखिरी सवाल है पिछली काले दुपट्टे वाली। हाँ, ये ठीक, खड़ी हो तुम्हें ही है ना, वो पिछली काले। अस्सलाम वालेकुम प्यारे हुज़ूर, मेरा नाम अदीबा इमरान है और मेरा सवाल ये है कि जो नासिराज या जो स्टूडेंट्स हैं जो अभी पढ़ रहे हैं स्कूलों में, वो शैतानी बातों से कैसे बच सकते हैं, जो स्कूल में जो बुरी बातें उनसे कैसे बच सकते हैं? एक तो ये है कि अपना दीनी इल्म बढ़ाओ, पाँच नमाजें एक तो पढ़ा करो बाकायदा, ये याद रखा करो कि खुदा ताला है, ये याद रखो कि खुदा ताला तुम्हारे हर काम को देख रहा है, हैं, हर काम जो तुम करते हो अल्लाह मियाँ उसको देख रहा है। ठीक, फिर ये है कि इस्तिग़फ़ार पढ़ते रहा करो, शैतानी कामों को देखो, इस्तिग़फ़ार पढ़ो, औज़ु बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम पढ़ो, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ो, इन बातों के दुआओं के तर्जमे भी याद करो, फिर गौर से पढ़ो, इस्तिग़फ़ार गौर से करो, सोच समझ के करो तो बचते रहोगे इंशाल्लाह ताला, और कोशिश करो। ठीक, और अब जाओ, छुट्टी हो गई। ये नाम बताएं, किसको नाम दे रहे हैं? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
आप प्यारे आका की इजाज़त से गुज़श्ता साल मुनक़िद होने वाले सालाना जायज़ा निसाब वक्फ़े नौ में अपनी उम्र के लिहाज से जर्मनी भर में पोजीशंस हासिल करने वाली वाकफ़ात नौ में इनामात तकसीम किए जाएंगे। इनामात में दी जाने वाली कुतब पर प्यारे आका ने शफकत से अपने दस्तखत सपत फरमाए हैं। 12 साल के ग्रुप में गुज़श्ता साल फर्स्ट आने वाली बच्ची हैं अदीला दिलशाद, सेकंड हैं अमतुल शाफी अहमद और थर्ड हैं अतियतुल रहीम जंजुआ। तेरह साल के ग्रुप में हैं फर्स्ट पोजीशन पे मलीहा सुहेल साहिबा, सेकंड हैं निदा खान, थर्ड जाज़बा बट। दफ्तर में खत दे देना। 14 साल के एज ग्रुप में फर्स्ट हैं हिब्बत नूर मलिक, सेकंड सजीला शकील, वालेकुम सलाम, थर्ड नूरुल हुदा अहमद। वालेकुम सलाम। जज़ाकुमुल्लाह। बस जी जाओ मौज करो। अस्सलाम वालेकुम।